नमस्ते नमस्कार साथियों। कहना है कि सत्य वचन कि चोर को खांसी और संत को दासी मुसीबत में डाल ही देती है। प्यार देने से बेटा बिगड़े और भेद देने से नारी, लोभ देने से नौकर बिगड़े और धोखा देने से यारी। गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित मिले तो चेला और मन मिले तो मित्र बनाओ, वरना रहो अकेला।